दोस्तों, यदि किसी को खांसी हो रही हो और ठीक न हो रही हो तो उसके लिए आप ये जो देख रहे हैं ये है हरा धनिया। आपको करना क्या है कि 5 ग्राम धनिया के साथ 10 ml अदरक का रस, 10 ग्राम गुड़, 5 ग्राम अजवाइन ले और इसके साथ काला जीरा 5 ग्राम, दालचीनी 5 ग्राम, इलायची तथा मोथा 5-5 ग्राम ले। इन सब को मिलाकर काढ़ा बना ले। इस काढ़े के 2 से 4 ग्राम की मात्रा का नित्य सेवन करें। इससे खांसी, बुखार, बवासीर, टीबी आदि की बीमारी में लाभ होता है।